चौहान फिर से एक बार स्वागत करता हूँ अपने इस चैनल में जिसका नाम है मैथ्स बाय राजेश्वर चौहान। दोस्तों, पिछली वीडियो में मैंने कंटिन्यूटी के बारे में डिस्कशन किया था कि व्हाट इज द मीनिंग ऑफ कंटिन्यूटी, हाउ कैन वी फाइंड आउट द पॉइंट ऑफ कंटिन्यूटी और डिसकंटिन्यूटी एंड व्हाट इज द फॉर्मूला टू फाइंड द कंटिन्यूटी कंटिन्यूअस फॉर ए कंटिन्यूअस फंक्शन। नाउ इन दिस वीडियो वी विल डिस्कस अबाउट सम टाइप्स ऑफ एग्जाम्पल्स। तो इस वीडियो में हम डिफरेंट टाइप के एग्जांपल्स के थ्रू कंटिन्यूटी को शो करेंगे। हाउ कैन वी फाइंड आउट द सॉल्यूशन फॉर एनी डिसकंटीन्यूअस और कंटिन्यूअस फंक्शन। सो लेट्स स्टार्ट। ओके, फर्स्ट एग्जांपल लेते हैं। फॉर व्हाट वैल्यू ऑफ के द फॉलोइंग फंक्शन इज कंटिन्यूअस एट x इक्वल टू 2, वेयर fx इज गिवन बाय 2x प्लस 1, इफ x इज लेस देन 2 k, इफ x इक्वल टू 2 एंड 3x माइनस 1 इफ x इज ग्रेटर देन 2। तो ये कह रहा है कि फॉलोइंग फंक्शन इज कंटिन्यूअस। इट मींस फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव टू फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ LHL, RHL एंड वैल्यू ऑफ द फंक्शन एंड इक्वेट ऑल ऑफ देम। देन वी विल गेट फर्स्ट ऑफ ऑल LHL, इट मींस लिमिट x टेंड्स टू 2 माइनस, अगर ये फंक्शन कंटिन्यूअस है x इक्वल टू 2 पर तो LHL निकाल और RHL निकालनी है ना 2 पर। तो x tends to 2 minus fx is equal to limit x tends to 2 minus, अब 2 minus के लिए फंक्शन कौन सा होगा, less than 2 के लिए this one, it means 2x plus 1, so it will become limit x tends to 2 minus के place पर हम लेंगे हैं h tends to 0 and write down x equal to 2 minus h plus 1, clear? So this is equal to limit h tends to 0, 4 minus 2h plus 1, and that is equal to 4 or 1, 5. Similarly, limit x tends to 2 plus fx, this is equal to limit x tends to 2 plus fx means 2 plus के लिए हमारा function होगा 3x minus 1, that is equal to limit x tends to 0, 3 into 2 plus h minus 1, and this is equal to limit h tends to 0, 6 plus 3h minus 1, and if we put h equal to 0, then it will become 6 minus 1, that is again 5. Clear? And the value of f2 is what, equal to 2, that is equal to k. Now since ab dekhiye LHL bhi hamari 5 aayi hai, RHL bhi hamari 5 aayi hai, clear? So since fx is continuous at x equal to 2, so limit x tends to 2 minus fx is equal to limit x tends to 2 plus fx is equal to f2, that is equal to x tends to 2 minus is 5, 2 plus is 5, so that is 5 equal to k, it means k equal to 5. So if fx is continuous at x equal to 2, then the value of the k is 5. Okay, next example is find the value of k if fx equal to k cos x upon pi minus 2x, if x is not equal to pi by 2, and 3 if x equal to pi by 2 is continuous at x equal to pi by 2. Student, you see in this question that fx is this function at x is not equal to pi by 2. It means you have to take LHL and RHL, both the limit on this function. Clear? And value of the function x equal to pi by 2 is 3. So first of all, we have to find out the value of limit x tends to pi by 2 minus fx is equal to limit x tends to pi by 2 minus, दोनों बार फंक्शन हमें ये ही लेना है स्टूडेंट, तो k cos x अपॉन पाई माइनस 2x, क्लियर? नाउ लिमिट h टेंड्स टू 0,
and write down the value of x equal to pi by 2 minus h upon pi minus 2 into pi by 2 minus h. So this is equal to limit h tends to 0 k into cos pi by 2 minus theta is sin theta upon pi minus 2 into pi by 2, 2 की मल्टीप्लाई करो तो दैट इज पाई और माइनस माइनस प्लस 2h, पाई से पाई कैंसिल, k टेकन आउटसाइड, लिमिट h टेंस टू 0 साइन h अपॉन h, 2 और बाहर ले लीजिए तो दैट इज इक्वल टू 1. तो इट मींस दिस इज k by 2 इनटू 1, दिस इज इक्वल टू k by 2. क्लियर? अब देखिए यहां पे हमारा जो LHL है वो भी यहीं पे ले रहे हैं और RHL भी सेम ले रहे हैं, तो दोनों वैल्यू सेम ही आनी चाहिए. क्लियर? अगर आप इसको नहीं भी लेंगे तो डायरेक्ट आप पाई बाई टू एक्स ले लीजिए, क्योंकि हमारा कंटिन्यूटी है तो हम डायरेक्ट भी इसको सॉल्व कर सकते हैं. वैसे आप अलग अलग लेंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है. लिमिट एक्स टेंस टू पाई बाई टू प्लस एफ एक्स, दैट इज इक्वल टू लिमिट एक्स टेंस टू पाई बाई टू प्लस एफ एक्स, का मतलब फिर से यही लेंगे k cos x upon pi minus 2x, that is equal to limit s tends to 0 k into cos pi by 2 plus h. अब की बार pi by 2 plus है तो plus में आएगा, तो pi minus 2 into pi by 2 plus h. Clear? That is equal to limit s tends to 0 k pi by 2 plus theta, कौन से quadrant में आएगा? सेकेंड क्वाड्रेंट में, और सेकेंड में कॉस नेगेटिव होता है तो इसलिए माइनस साइन एच अपॉन पाई माइनस, इसको मल्टीप्लाई करोगे तो 2 इनटू पाई बाय 2 दैट इज पाई और माइनस 2h, पाई से पाई कैंसिल हो गया तो दैट इज इक्वल टू लिमिट h टेंस टू 0 माइनस k साइन एच अपॉन माइनस 2h, माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा, k बाय 2 टेकन आउटसाइड, limit h tends to 0 sin h upon h and that is again equal to 1, that is k by 2 equal to into 1, that is equal to k by 2. तो LHL RHL हमारे दो में equal आ गई है. Now f pi by 2 and f pi by 2 is what? X equal to pi by 2 पर value आ रही है 3. Now since fx is continuous at x equal to pi by 2, so limit x tends to pi by 2 minus fx equal to limit x tends to pi by 2 plus fx is equal to f pi by 2. Clear? LHL RHL हमारे दोनों ही k by 2 हैं, so k by 2 equal to k by 2 equal to f pi by 2 कितना है? That is 3. So k by 2 is equal to 3. It means k is equal to 6. So if this function is continuous at x equal to pi by 2, then the value of k is 6. Next example is, if the function fx equal to 3ax plus b, if x is greater than 1, 11, if x is equal to 1, 5x minus 2b if x is less than 1 is continuous function, then find the value of a and b. Students, याद रखिएगा कि अगर ये continuous function है तो इसका मतलब आपको ये पता होना चाहिए कि जिस point से function break होता है उस point पर अगर function continuous है तो throughout continuous होगा, और अगर उस point पर discontinuous है तो केवल उस पॉइंट पर डिसकंटिन्यूअस होगा, बाकी सभी पॉइंट पर कंटिन्यूअस होता है. तो अगर ये कंटिन्यूअस है तो इसका मतलब x इक्वल टू 1 पर भी कंटिन्यूअस होगा. तो फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव टू फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ LHL, इट मींस लिमिट x टेंस टू 1 माइनस fx, लिमिट x टेंस टू 1 माइनस, 1 माइनस का मतलब 1 से कम फंक्शन कौन सा लेंगे, 5x माइनस 2b, 5ax minus 2b, that is limit h tends to 0, 5a into 1 minus h, minus 2b, then this is equal to limit h tends to 0, 5a minus 5ah minus 2b,
we write down the value of h equal to 0, then this will become 5a minus 2b. Clear? Now similarly, we have to find out the value of RHL. It means limit x tends to 1 plus fx is equal to limit x tends to 1 plus fx का मतलब 3ax plus b. Clear? यहां तक कोई प्रॉब्लम किसी को नहीं? तो लिमिट x अब लेंगे हम यहां पे h tends to 0 3a into 1 plus h और plus b, so that is equal to limit h tends to 0 3a plus 3ah plus b. If we write down the value of h equal to 0, then it will become 3a plus b. Clear? Now we have to find out the value of f1. F1 means x equal to 1 पर है हमारा 11. Clear? Now since function is continuous, since fx is continuous at x equal to 1, so limit x tends to 1 minus fx is equal to limit x tends to 1 plus fx is equal to f1. Clear? अगर वो continuous है तो 1 पर भी continuous होगा, तो LHL 1 पर RHL और value of the function तीनों equal होंगी, तो limit LHL कितनी है हमारी 5a minus 2b is equal to RHL कितनी है that is 3a plus b और f1 हमारा कितना है that is 11. तो यहां से हम दोनों इक्वेशन को अलग अलग ले लेंगे, 5a minus 2b equal to 11 इक्वेशन नंबर 1 और 3a plus b is equal to again 11 इक्वेशन नंबर 2. अब इन दोनों इक्वेशंस को हमें सॉल्व करना है, as you have solved such type of question in class 10th also, linear equation in 2 variable. Clear? So multiplying equation 2 by 2, दो में equation 2 को 2 से multiply कर दिया हमने, तो 3a कितना हो जाएगा 6a plus 2b equal to 22. Clear? और n subtract equation 1 और इसमें से equation 1 को minus कर दीजिए, 5 sorry add करना है क्योंकि sign अलग अलग है, and add equation 1, 5a minus 2b equal to 11, तो ये cancel हो जाएगा, subtract करेंगे तो sign change हो जाएगा, तो ये आएगा कितना 11a equal to 33, it means 11 3 जा 33, तो a की value हमें मिल गई. अब a की value कोई सी भी equation में रख दीजिए, तो putting the value of a in equation 2 में रख लेते हैं, तो 3 into 3 plus b equal to 11, तो 9 plus b equal to 11, it means b equal to 11 minus 9, that is equal to 2, so a equal to 3 and b equal to 2, it means if this function is continuous at x, at this is the continuous function, so it is also continuous at x equal to 1, so we have to find out, we get the value of a equal to 3 and b equal to 2. Next example is example number 4. Determine the values of a, b and c for which the function fx equal to sin a plus 1 into x plus sin x upon x if x is less than 0, c if x equal to 0 is 1 is x equal to 0 and under root x plus bx square minus root x upon b under root x cube if x is greater than 0 is continuous at x equal to 0. So same procedure hai, pehle hum LHL lenge, limit x tends to 0 minus fx is equal to limit x tends to 0 minus, 0 minus ka matlab ye wala function hum lenge, to kitna aayega
साइन ए प्लस वन इंटू एक्स प्लस साइन एक्स अपॉन एक्स, क्लियर? सो दिस इज लिमिट एच टेंस टू जीरो साइन ए प्लस वन इंटू माइनस जीरो माइनस एच, और प्लस कितना साइन जीरो माइनस एच अपॉन जीरो माइनस एच। अब देखिए जीरो माइनस एच का मतलब माइनस एच हो गया, यानी साइन माइनस में एंगल आ गया, और आप जानते हो कि साइन माइनस एक्स इक्वल टू होता माइनस साइन एक्स, क्लियर? तो हम यहां से भी माइनस आएगा, यहां से भी आएगा, और यहां भी माइनस है, तो माइनस थ्रू आउट कैंसिल हो जाएगा, तो इट विल बिकम लिमिट एच टेंस टू जीरो साइन ए प्लस वन इंटू एच प्लस साइन एच अपॉन एच, क्लियर? अब इसको हम अलग अलग डिवाइड कर देंगे और अलग अलग ही लिमिट ले लेंगे। लिमिट एच टेंस टू जीरो साइन ए प्लस वन इंटू एच अपॉन एच प्लस लिमिट एच टेंस टू जीरो साइन एच अपॉन एच, क्लियर? तो ये तो हमारा ऑटोमेटिकली वन हो गया। अब यहां देखिए अपॉन में एच है और ऊपर ए प्लस वन इंटू एच है, तो इसमें हम ए प्लस वन से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर देंगे, क्लियर? तो ये हमारा बन जाएगा कितना वन, तो इट मींस वन इंटू ए प्लस वन, और ये हो गया प्लस वन, तो इट मींस दिस इज ए प्लस टू। नाउ आर एच एन लिमिट x tends to 0 plus fx is equal to limit x tends to 0 plus 0 plus का मतलब ये कितना under root x plus bx square minus under root x upon b under root x cube, clear? Now it will become limit h tends to 0, और जब हम 0 प्लस h लेंगे तो यानी जहां जहां x है वहां सीधा सीधा h कन्वर्ट हो जाएगा, तो इट मींस इट विल बिकम h प्लस bh स्क्वायर माइनस अंडर रूट h अपॉन b अंडर रूट h क्यूब, क्लियर? अब लिमिट h टेंस टू 0, इसमें से अंडर रूट h हम कॉमन ले सकते हैं, तो कितना आएगा यहां से अंडर रूट एच अगर हम कॉमन लेते हैं तो ये बचेगा अंडर रूट वन प्लस बी एच, यानी एक एच हमने कॉमन लिया है, और माइनस हुआ कितना वन, और अपॉन में आ गया बी, और इसको हम लिख सकते हैं एच की पावर थ्री बाई टू, यानी एच इंटू अंडर रूट एच आ जाएगा, क्लियर? तो अंडर रूट एच हमारा यहां से कैंसिल हो जाएगा, तो ये आएगा लिमिट एच टेंस टू जीरो अंडर रूट वन प्लस बी एच माइनस वन अपॉन बचेगा कितना सिर्फ बी एच। अब एक चीज का ध्यान रखिएगा, यहां पे अगर हम एच के प्लेस पर जीरो रख रहे हैं तो ये वन बचेगा, वन माइनस वन जीरो अपॉन जीरो आ रही है, तो वही इंडिटर्मिनेट फॉर्म आ रही है, तो इसका मतलब किसकी वजह से जीरो आ रहा है, एच की वजह से। किसी भी लिमिट को सॉल्व करते हुए एक चीज का ध्यान रखना है कि फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू डिलीट दैट फैक्टर विच मेक्स द फंक्शन एज जीरो बाई जीरो, तो इट मींस एच के वजह से जीरो आ रहा है, तो यहां माइनस की वजह से जीरो आया, अगर ये माइनस नहीं आता तो प्लस हो जाता, तो कितना होता टू अपॉन समथिंग होता, तो इसको यहां पे हमें चाहे वो न्यूमरेटर में हो या डिनोमिनेटर में हो यू हैव टू रेशनलाइज, तो कितना करोगे इसको अंडर रूट वन प्लस बी एच माइनस की जगह आ गया प्लस वन, अंडर रूट वन प्लस बी एच प्लस वन, यानी ये केवल माइनस की वजह से जीरो आ रहा था, इसकी वजह से जीरो नहीं आएगा, क्लियर? तो लिमिट एच टेंस टू जीरो ए माइनस बी इंटू ए प्लस बी, तो ये आ जाएगा ए स्क्वायर यानी वन प्लस बी एच माइनस वन अपॉन बी एच, और अंडर रूट में वन प्लस बी एच प्लस वन, यहां वन से वन कैंसिल हो जाएगा, तो ये आ गया लिमिट एच टेंस टू जीरो बी एच अपॉन बी एच इंटू अंडर रूट में वन प्लस बी एच प्लस वन,
ये बी एच से बी एच कैंसिल हो गया, क्लियर। तो कितना बनेगा, अब यहाँ एच की जगह अगर हम जीरो रखेंगे तो ये आ जाएगा वन अपॉन वन प्लस वन, दैट इज इक्वल टू वन अपॉन टू, क्लियर। अब हमारा एफ जीरो, एफ जीरो कितना दिया है ऑलरेडी, एफ जीरो इक्वल टू दिया है सी, फिर से वही, सिंस एफ एक्स इज कॉन्टिन्यूअस एट एक्स इक्वल टू जीरो, सो लिमिट एक्स टेंस टू जीरो माइनस एफ एक्स इक्वल टू लिमिट एक्स टेंस टू जीरो प्लस एफ एक्स इज इक्वल टू एफ जीरो। लिमिट एक्स टेंस टू जीरो माइनस कितना था, दैट इज ए प्लस टू, ए प्लस टू इक्वल टू आर एच एल कितना आया था हमारा वन बाई टू, और इक्वल टू एफ जीरो कितना है सी, क्लियर। तो इट मींस ए प्लस टू इक्वल टू वन बाई टू एंड वन बाई टू इक्वल टू सी, तो यहां से आ जाएगा ए इक्वल टू माइनस टू प्लस वन बाई टू, दैट इज माइनस थ्री बाई टू एंड सी इक्वल टू आ गया वन बाई टू। तो ए की वैल्यू मिल गई हमारे, सी की वैल्यू मिल गई, अब बी की वैल्यू तो हमारे पास आई नहीं है, क्लियर। तो उसका रीजन ये है कि हमने जब सॉल्व करा आरएचएल में से हमारी बी आती और बी हमारा आपस में कैंसिल हो गया, तो इसका मतलब क्या है कि बी की वैल्यू के ऊपर हमारी कंटिन्यूटी डिफाइन डिपेंड नहीं करती। तो इसका मतलब, सो सिंस द वैल्यू ऑफ, सॉरी द कंटिन्यूटी, सिंस the continuity of the function does not depend on b, so b is any integer, तो हमारा b की वैल्यू कुछ भी हो सकती है। तो इसका मतलब a equal to minus e by 2, c equal to 1 by 2 and b is any integer, वो b की वैल्यू हमारी कुछ भी हो सकती है, पॉजिटिव भी हो सकती है और नेगेटिव भी हो सकती है। सो दिस इज द वैल्यू ऑफ a, ये था हमारा टॉपिक कंटिन्यूटी और उसके कुछ एग्जांपल्स। नई वीडियो में हम डिस्कस करेंगे अबाउट द डिफरेंशिएबिलिटी, इट मींस हमारा यहां से नया टॉपिक स्टार्ट होगा डिफरेंशिएशन का। तो मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक, नए टॉपिक यानी डिफरेंशिएबिलिटी के साथ। तब तक के लिए